नमस्कार। वैसे समय में जब भारत विकसित भारत के सपने को पूरा करने के लिए कार्य कर रहा है, भारत के हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में पढ़ने वाले बच्चों का एक बड़ा रोल होता है कि वो देश को एक स्टार्टअप हब बनाने में अपना कॉन्ट्रीब्यूशन करें। जब मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ, देश में 1,45,000 से ज़्यादा DPIIT रिकग्नाइज स्टार्टअप बन चुके हैं और देश में 114 से ज़्यादा यूनिकॉर्न्स हैं। एक आंकड़े के मुताबिक भारत दुनिया का तीसरा बड़ा यूनिकॉर्न वाला देश है। लेकिन देश में जहाँ पे 50,000 से ज़्यादा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ पे आज भी बहुत सारे संस्थानों में स्टार्टअप को लेकर, एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर जिस तरह का कार्य होना चाहिए, उस कार्य में हम शायद पीछे हैं। आज इसी मुद्दे पर हमारे साथ दिल्ली विश्वविद्यालय के कुछ विद्यार्थी मौजूद हैं जो अपने कैंपस में इनोवेशन, एंटरप्रेन्योरशिप, स्टार्टअप के इकोसिस्टम को एक मजबूती देने में, उसको स्ट्रेंथन करने में लगातार कार्य कर रहे हैं। और आज हम उनसे जानेंगे कि किस तरीके से, किस अप्रोच के साथ वो अपने कैंपस में काम कर रहे हैं, कौन सी ऐसी चुनौतियां वो फेस करते हैं, एज ए स्टूडेंट इनेबलर होने के नाते किस तरीके से वो बच्चों की मदद कर रहे हैं ताकि वो भी स्टार्टअप की दुनिया से रूबरू हो पाए, उसके लिए कार्य कर पाए। और साथ ही साथ हम जानेंगे कि उनका क्या स्वप्न है विकसित भारत, जब भारत 2047 में विकसित बन रहा होगा, तो इन बच्चों के जो स्वप्न है वो किस तरह से होंगे। सो आइए जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इस कड़ी में हम बच्चों से जानते हैं कि वो कहाँ से आए हैं और वो क्या क्या कार्य कर रहे हैं। यस, हेलो, माय नेम इज रीत पाउजा एंड आई एम स्पॉन्सरशिप हेड ऑफ इनएक्टिस मिरांडा हाउस। सो माय रोल एज एन एनेबलर इज टू ब्रिंग स्पॉन्सरशिप्स एंड ग्रांट्स फॉर आवर 3 प्रोजेक्ट्स, नितारा, इख्तियार, धारंग एंड नूरानी। सो even though our college is majorly arts and science college, we have projects like Nitara and Ikhtiyar which are focused on research. Like Nitara especially is focused on how we can create plastic packaging from mushrooms. Hi, I'm Rashi. I'm an economics student from Kalindi College and I'm currently serving as the president of Enactus Kalindi. As a student enabler, especially when it comes to entrepreneurship and social entrepreneurship, my role is to encourage students around me and at the same time focus on important things like sustainability. So our main focus is to ensure that there is an environment of startup within the college but also outside it, and also that we are enabling not just entrepreneurship but social entrepreneurship. Hi everyone, my name is Chahat. I'm from Sri Guru Gobind Singh College of Commerce. Currently, I am the new initiatives and cultural lead at NEST Startup Incubator of our college. So my role basically involves maintaining the overall culture within our team. Along with that, we also conduct learning sessions for the team and people in our college. So we have conducted a lot of speaker sessions and events for our students in college. And we have also worked with around 8 to 10 startups. Hi, this is Brinda and I am from Kirodi Mal College, and basically I am serving as social media head in Actis Kirodi Mal College. तो मेरा जो काम है वो ये है कि मैं जो 13 marginalized communities है उसको एक larger platform पे लाती हूँ और social media के through एक larger audience को उनको meetup कराती हूँ. So basically my role is to empower them and enable them to stand on their own feet and earn their own livelihoods. Hello, this is Deepak from PGDAV College and I am an entrepreneur head of PGDAV College. So my main role is to how we can help the startups or students to just from idea to get them to movable product, MVP. So we are just connecting with different students from our college and nearby colleges so that we can help them through our incubation center to grow their idea from the movable product to the different stages, whatever will be in the near future. Also, we have 10 startups which are running under us. And I'm also a startup founder in that budding place, where we are connecting all the nurseries in South Delhi, Ghaziabad, and nearby areas to one-step solution for all the nurseries. So, hi everyone. My name is Ashwin Kaur. I am a second-year management student at Sri Guru Gobind Singh College of Commerce. I am the learning experience lead at NEST Startup Incubator. So my role mainly includes devising learning programs for the members of the society, encouraging them about the startup ecosystem of the members and along with the college students.
So, you know, the startup ecosystem is like that. We have to stay updated with all the dynamic trends that are happening all around us. So that's what my role involves. And currently we have worked with around 10 startups, from market research to branding to marketing. So yeah, that's what we do. Hi, I'm Kashish and I'm the MNC head of Entrepreneurial Cell, Hansraj College. Basically, we have the incubation center in our college, MHCIIE, and we incubate startups. This year too, we are launching our boot camp in which we will provide with the mentorship and the finance support to the startups, young startups, to start from basic scratch to have the profits. And basically last year, FOMO Brewies, which is our ESL incubated startup, it represented on Shark Tank India and it got the funding from Anupam and Amman of rupees 75 lakhs. And this year, BioMandi, it has been selected under the Startup India Fund Scheme for the grant and Udmodia Foundation for the mentorship support. This was also the ESL incubated startup. So this year too, we will be launching our bootcamp in the month of November. And we request the young startups to come and get the mentorship and the funding support from us. Hi everyone, my name is Aman Makhija. I'm a second year BCom honors student at Kirorimal College. I'm currently serving as a PR and outreach head in Actus. We have three projects in Enactus Kirorimal College, namely Project Shai, Project Door and Project Janani. Talking about Project Door was started in 2016. Usme hum basically tie and dye handcraft dupattas and scarves banate hain. Project Door ki baat ho gayi, Project Shai ki baat karein. Project Shai 2019 mein shuru hua tha. Usme hum sustainable paper pins banate hain, fully made of paper. और सिर्फ जो रिफिल्स है वो प्लास्टिक की होती है, बट उसमें भी हम अभी R&D कर रहे हैं ताकि हम वो रिफिल्स को भी एक सस्टेनेबल वे में कन्वर्ट कर पाएं। टॉकिंग अबाउट प्रोजेक्ट जन्मभूमि, वो 2018 में शुरू हुआ था। उसमें हम हैंडमेड कंपोस्टर बनाते हैं एक पोइट्री कम्युनिटी से जो हमारी नोएडा साइड में रहती है। टॉकिंग अबाउट मेरा जो काम है उसमें मेरा रहता है कोलैबोरेशन एंड बहुत सारे आउटरीच, जो हम स्टॉल्स लगाते हैं कॉलेज में उनका मेरा मेन रोल रहता है। हमने एलोवर्स भी कलेक्ट किए हैं, एक जैसे हमारा सबसे बड़ा एलओआर है वो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट से। ऑल्सो हमने बहुत सारे ऑर्डर्स बिग फोर से भी किए हैं, जैसे बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप विच इज़ अ टॉप बिग फोर कंसल्टिंग ग्रुप। सो मेरा मेन काम यही है। हेलो, माय नेम इज़ नील एंड आई एम करंटली सेकंड ईयर स्टूडेंट परसुइंग बिजनेस इकोनॉमिक्स एट श्री गुरु गोबिंद सिंह कॉलेज ऑफ कॉमर्स। करंटली आई एम द इंक्यूबेशन लीड एट नेस्ट स्टार्टअप इंक्यूबेटर। सो अगर देखा जाए तो हर तीन स्टूडेंट्स में से एक स्टूडेंट होता है जिसके पास एक स्टार्टअप आइडिया होता है, बट वही आइडिया एक आइडिया रह जाता है जस्ट बिकॉज उनके पास एक प्रॉपर नॉलेज नहीं होती कि उसको कैसे एग्जीक्यूट करें। सो एज द इंक्यूबेशन लीड आई कनेक्ट विद दीज स्टूडेंट्स, दीज फाउंडर्स एंड वी हेल्प देम, गाइड देम टू इम्प्लीमेंट दीज आइडियाज एंड मेक देम इनटू अ रियलिटी। सो हेलो एवरीवन, माय सेल्फ शिवम कुमार सिंह, आई एम परसुइंग बीएससी बॉटनी ऑनर्स फ्रॉम हंसराज कॉलेज और आई एम द फाउंडिंग मेंबर ऑफ टू रिसर्च बेस्ड सेंटर इन माई कॉलेज। फर्स्ट वन इज सेंटर फॉर स्किल डेवलपमेंट एंड सेरी टेक्नोलॉजी एंड द सेकेंड वन इज PN बाली मशरूम कल्टिवेशन सेंटर। सो हम इन दोनों सेंटर्स में सबसे पहले तो ज़ीरो वेस्ट मैनेजमेंट को बढ़ावा देते हैं, क्योंकि जैसा हमारा सेरी टेक्नोलॉजी वाला सेंटर है उसमें हमने मलबेरी का फार्म लगाया है, मलबेरी प्लांट का। उससे एक तो रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ होती हैं, ऑक्सीजन जोन हम क्रिएट करते हैं अपने सराउंडिंग्स के लिए और उनके लीव्स को कंज्यूम करके जो सिल्कवर्म होते हैं उनसे हम सिल्क प्रोड्यूस करते हैं और आगे हम उसमें रिसर्च कर रहे हैं कि उससे हम सिल्क प्रोटीन प्रोड्यूस करें जिसका फॉरेन में वैल्यू 2 लाख to 3 लाख पर लीटर करता है। और जो हमारा मशरूम कल्टीवेशन सेंटर है उसमें हम जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे धान गेहूं का जो स्ट्रॉ होता है या जो गन्ने का शुगर केन का वेस्ट होता है जूस के बाद, उसको हम यूज़ करते हैं मशरूम कल्टिवेट करने के लिए। और उसमें हम ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा देते हैं जिसमें हम ज़ीरो फर्टिलाइजर्स और केमिकल्स यूज़ करते हैं और वो हम मेजरली अपने एरिया में सेल करते हैं। माय नेम इज़ पुष्पित जैन, आई एम करेंटली परसुइंग बैचलर ऑफ कॉमर्स फ्रॉम हंसराज कॉलेज। आई एम द हेड ऑफ द फाइनेंस ऑफ द एंटरप्रेन्योरियल सेल ऑफ आवर कॉलेज। बहुत सारे वर्टिकल्स में हम काम कर रहे होते हैं, उसमें से एक वर्टिकल है अबाउट क्रिएटिंग अवेयरनेस अबाउट गेटिंग फंडिंग फ्रॉम वेरियस स्टार्टअप्स। अभी कुछ दिनों पहले ही हम अविनाश शर्मा के साथ, हम एक एंजल इन्वेस्टर है, उसके साथ हमारा एक वर्कशॉप हुआ था, उसमें वो बता रहे थे कैसे हम एज ए स्टूडेंट फाउंडर्स कैसे हम फंडिंग ले सकते हैं, हाउ not targeted by schools, how can we get funding। Also थोड़े दिन पहले हमारे पास संजीव विक चंदानी वगैरह,
सर वगैरह आए थे जिसपे प्रमोटिंग वी हैड प्रमोटेड द कल्चर ऑफ स्टार्टअप इन आवर कॉलेज. हेलो, माय नेम इज तराना विद्यार्थी. आई एम अ सेकेंड ईयर पॉलिटिकल साइंस स्टूडेंट. आई एम करेंटली वर्किंग इन द रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ऑफ एनएक्टस कालिंदी. मेरा बेसिकली काम ये है कि आई एम करेंटली वर्किंग ऑन द आइडिएशन फेज ऑफ न्यू प्रोजेक्ट्स एंड आई एम ऑल्सो वर्किंग ऑन द इम्प्रूवमेंट जो हम अपने करेंट प्रोडक्ट्स में ला सकते हैं. इन शॉर्ट मेरा काम ये है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेटिव सोल्यूशंस ला पाऊँ. जिन लोग के पास वो मीडियम नहीं है उनसे भी पूछ के मैं वो सोल्यूशंस इम्प्लीमेंट कर पाऊँ और टेस्ट कर पाऊँ विच आर सस्टेनेबल एंड ड्यूरेबल. सो हमने जाना है कि कितना डाइवर्स ग्रुप है हमारे साथ एंड ऑल आर इन्वॉल्व इन लाइक नॉट लाइक एन इनेबलर बट दे आर ऑल्सो लाइक रोल मॉडल्स. हम अपनी बातचीत की शुरुआत इस प्रश्न से करना चाहते हैं कि जब आपने पहली बार एंटरप्रेन्योरशिप वर्ड सुना, आपने पहली बार स्टार्टअप वर्ड सुना, तो क्या थॉट्स आ रहे थे? एंड व्हेन लाइक यू हैड वर्क फॉर लाइक वन ईयर टू ईयर देन वो क्लैरिटी कितना बना? सो मे बी आई विल स्टार्ट विद फर्स्ट वृंदा. या सो बेसिकली जब स्टार्टिंग में एंटरप्रेन्योरशिप सुना था तो इट वॉज वेरी स्ट्रेट कि हाँ एक बिजनेस मॉडल है हमारे पास, पर उसके अंदर जो काम होता है वो मैंने पूरा एक साल में सीखा है. कैसे आइडिएशन प्रोसेस से लेकर मार्केटिंग तक और उसका सेल्स और एंड कस्टमर्स तक रीच करना और उनका रिव्यू कलेक्ट करना, जो पूरा प्रोसेस है, दिस इज़ एंटरप्रेन्योरशिप. एक बेसिक क्रिएटिव विजन को कैसे हम लोग एक बिजनेस मॉडल में कन्वर्ट कर सकते हैं एंड दैट टू एक सस्टेनेबल कॉज के लिए, तो ये है मेरा सोशल एंटरप्रेन्योरशिप. नीव, आप भी जब अपने कैंपस में जब आए थे और पहली बार वो टर्म ध्यान में आया एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्टअप, तो आपके मन में क्या थॉट था जो आप उस सोसाइटी के साथ इंगेज हुए जो इन सब चीज़ों को लेकर काम कर रही थी कैंपस में? राइट, सो मेरा फर्स्ट आई थिंक एक्सपोजर टू एंटरप्रेन्योरशिप वाज जब मैं सेकंड या थर्ड ग्रेड में था. आई वाज क्वाइट यंग बट मैंने एक शार्क टैंक का एपिसोड देखा था US वर्जन वाला एंड वो जो उसमें जो पिच कर रहे थे जो प्रोडक्ट था That was really, I thought कि काफ़ी अच्छी प्रॉब्लम सॉल्व करना है. I thought कितनी अच्छी प्रॉब्लम है, मेरे को भी ऐसा कुछ सॉल्व करना चाहिए. इट्स गुड फॉर द कंट्री, इट्स गुड फॉर द वर्ल्ड. सो वहाँ से लेकर अब तक इट्स ऑलवेज बिन अ जर्नी ऑफ कि कुछ अब बड़ा करना है, कुछ सॉल्व करना है, कुछ किसी के लिए कुछ अच्छा करना है. एंड आई थिंक जब मैं कैंपस में आया when I saw the team that works with startups, helps them, I thought कि हाँ with like मेरी डेवलपमेंट के साथ साथ मैं और लोगों की भी हेल्प कर पाऊँगा, that would be really good for me. सो यहाँ पे हमारे साथ राशि है. राशि, आप कैंपस में खास करके सोशल एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड चीज़ों को लेकर भी आपकी कैंपस में बहुत सारी एक्टिविटीज चल रही है. सो जब आप बच्चों के साथ इंटरेक्ट करते हो तो आप कैसे उनको समझाते हो कि यू शुड बी अ पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी और यू शुड बी पार्ट ऑफ दिस होल जर्नी? सो सबसे पहले मोस्ट ऑफ द पीपल जो फर्स्ट ईयर्स आते हैं, फ्रेशर्स आते हैं, उनके साथ मेरा जितना इनकाउंटर होता है, दे आर नेचुरली वेरी मच इंटरेस्टेड इन इनोवेशन एंड ऑल दैट स्टफ. तो उनको दे हैव दैट आइडिया, दे हैव दोज थॉट्स इन देयर माइंड. मोस्ट ऑफ द टाइम्स इट्स ओनली द स्टीयरिंग देम इन द राइट डायरेक्शन कि हम ऐसे आगे बढ़ सकते हैं. एज वन ऑफ माई फ्रेंड्स हियर सेड कि बहुत स्पेशली यू नो व्हेन वी आर किड्स हम ऐसे शोज देखते हैं, हम जो नॉर्मल खेल कर रहे होते हैं ऑफ ट्रेडिंग, वी नो व्हाट एंटरप्रेन्योरशिप इज, बट गैदरिंग दैट कॉन्फिडेंस कि हाँ आई कैन डू दोज थिंग्स ऑन माई ओन एज पार्ट ऑफ अ सोसाइटी वाइल ऑल्सो डूइंग गुड फॉर द सोसाइटी is I think what most people उनको थोड़ा समझाना पड़ता है. एंड अदर देन दैट ऑल्सो मोस्ट ऑफ द टाइम्स पीपल आर अ लिटिल लाइक सेल्फ डाउट रहता है उनके अंदर कि क्या मैं ये चीज़ कर पाऊँगी. सो ऑल्सो टेलिंग देम कि यू नो यू हैव द पोटेंशियल टू मेक अ डिफरेंस एंड यू हैव अ पोटेंशियल टू ब्रिंग अबाउट दैट डिफरेंस, दैट इज़ द मेजर थिंग दैट आई टॉक अबाउट. इट्स अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि helping them to realize their potential is super super important. Deepak, आप अपने campus में पिछले दो साल से entrepreneurship cell का हिस्सा है. आपके पास जब कोई नया बच्चा आता है कि I'm interested to become a part of this you know society, तो उसके मन में क्या thought होता है and how you used to convince? Because सबने कुछ share किया कि maybe like Neve was saying कि मैंने कोई शो देखा, अमेरिकन शो देखा, जो पहली बार Shark Tank देखा, तो उस समय से मेरे दिमाग में था, कुछ clarity थी, then I found a similar name. बिल्कुल, और ये बात बिल्कुल करेक्ट है कि जब भी हम किसी नए बंदे से इंटरेक्ट करते हैं, किसी नए स्टूडेंट से,
तो क्या वो मोस्टली प्रॉब्लम्स फेस करते लाइक हमारे साथ? तो इससे मैं स्टार्ट करूँगा, स्पेशली हम इंडिया जैसे कंट्रीज में मोस्ट ऑफ देम पीपल आर लाइक लोअर मिडिल क्लास, राइट? तो और मैं भी मिडिल क्लास से हूँ तो मैं उसको समझ सकता हूँ, क्योंकि जब वो हमारे पास आते हैं तो वो उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, एंटरप्रेन्योरशिप इज़ ओनली फॉर रिच पीपल, क्या बस अमीर कर सकते हैं, राइट? क्या ये बस है कि हमारे पास यूनिक आइडियाज़ है तभी हम कर पाएंगे? इज इट ट्रू? यहाँ पे इतने सारे लोग, क्या यही बात है कि हमारे पास हम अमीर होंगे तभी कर पाएंगे? नो. बट ये मैंने रियलाइज़ किया कि एंटरप्रेन्योरशिप इज़ नॉट अबाउट जस्ट यूनिकनेस एंड मनी, इट इज़ अबाउट जस्ट फाइंडिंग दैट थिंग. बस आप उसको इस इन्वायरमेंट में से वो चीज़ खोज के लानी है विच यू कैन सेल. लाइक हम एग्जाम्पल देख सकते हैं ओयो फाउंडर्स, लाइक उन्होंने स्टार्ट किया रितेश अग्रवाल, कि उन्होंने स्टार्ट किया जस्ट नॉर्मल आइडिया. क्या उससे पहले होटल्स एग्जिस्ट नहीं करते थे? राइट, एग्जिस्ट करते थे, बट उन्होंने उसको कैसे कन्वर्ट किया एज ए बिजनेस, राइट? वो चीज़ सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट, और ये सबसे बड़ा चैलेंज होता है हमारे सामने, बच्चे आते हैं सेम प्रॉब्लम. सो आई थिंक दैट कि दे डोंट नीड टू थिंक अबाउट मनी एंड यूनिकनेस, जस्ट दे नीड टू थिंक अबाउट कि उनके पास वो यूनिक आइडिया होनी चाहिए, और जस्ट वो फायर बोलते हैं जो अंदर से निकलता है वो होना चाहिए, दैट्स इट, एंड यू आर गुड टू गो. ग्रेट. सो अगेन लोगों को रियलाइज कराना भी कई बार जरूरत होता है. सो मे बी हम शायद आप सबका रोल एक जामवंत की तरह मैं ज्यादा देख रहा हूँ, जो एक हनुमान को अपना पोटेंशियल रियलाइज कराता है कि मे बी यू कैन ऑल्सो लाइक यू आर हैविंग ऑल दोज कैपेबिलिटीज, एंड लाइक यू आर सेइंग कि हम कोई बड़े बिजनेस फैमिली से आते हैं तभी हम इस लाइन में नहीं जा सकते. मे बी आई एम जस्ट कमिंग लाइक फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर. आई थिंक इंडिया में एक बहुत अच्छा एक ट्रेंड चला है, एंड वी कैन सी कि आज उसकी वजह से जिनके घर में कोई बिजनेस नहीं करता एंड स्टिल दे आर लाइक पार्ट ऑफ अ बिग स्टार्टअप एंड दे आर जनरेटिंग रेवेन्यूज फॉर द नेशन. अमन एंड रीत हमारे साथ हैं, बोथ आर लाइक फोकसिंग एंड वी आर हैविंग सम मोर पर्सन हु आर फोकसिंग ऑन सोशल एंटरप्रेन्योरशिप. सो अमन, एक बहुत एक कॉमन ट्रेंड देखने को मिलता है खास करके आर्ट एंड साइंसेज कॉलेजेस में कि मुझे तो कोडिंग नहीं आती, या वी आर फ्रॉम टेक्निकल बैकग्राउंड एंड एंटरप्रेन्योरशिप इज नॉट लाइक अ कप ऑफ टी फॉर अस, ये हमसे रिलेटेबल नहीं है, ये हमसे इसका कुछ लेना देना नहीं है. सो हाउ यू यूज टू कन्विंस अगेन कैसे आप अपने कैंपस में खास करके इनेक्टस की एक्टिविटीज के लिए, कैसे सोशल एंटरप्रेन्योरशिप के एक्टिविटीज के लिए बच्चों को इंगेज करते हैं, एंड किस तरीके से वो इम्पैक्ट करता है आपकी सोसाइटी से जुड़े लोगों को कि दे शुड ऑल्सो थिंक अबाउट स्टार्टिंग देयर ओन वेंचर, देयर ओन स्टार्टअप. जी सर. सो जैसे अभी भी एक मिथ है पूरे भारत देश में कि 80-85% जितने भी हमारे यूनिकॉर्न्स हो गए या स्टार्टअप्स हो गए वो सब आईआईटीज, आईआईएम्स एंड जो भी जो बड़े बड़े टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं उनसे ही आते हैं. बट सर द मेन थिंग जो हम ये रियलाइज़ नहीं करते कि बहुत सारे जो स्टार्टअप्स है जो जिन्होंने ट्राई किया, एटलीस्ट मीन्स ऑब्वियसली इट्स वेरी टफ टू सस्टेन एक स्टार्टअप को विद फाइनेंस एंड एवरीथिंग, तो उस चीज़ को भी हम एक्नॉलेज नहीं करते कोई चीज़ को. तो मुझे बस मैं वहीं से लर्निंग्स लेता हूँ. और टॉकिंग अबाउट मैं कॉलेज में कैसे करता हूँ, तो कॉलेज में मेरा यही है कि जब मैं देखता हूँ कि इस बिजनेस को कितना टफ है, मीन्स इट्स नॉट ईजी टास्क कि आप बस सोच लो कि ये चीज़ें होती जाएगी. एक बहुत अगर आप लॉन्ग टर्म प्लान भी बना लोगे तो वो प्लान नॉट 100% वो जैसे आप सोच रहे वैसे होगा. तो उसी में हम अच्छे से प्लानिंग करते हैं, हम अच्छे से स्टूडेंट्स को इंगेज करते हैं. जितना हम स्टूडेंट्स के साथ इंगेज रहेंगे वो भी हमारे चीज़ को समझेंगे, जितना हम बच्चों से कनेक्टेड रहेंगे वही बिजनेस को संभालेंगे, मीन समझेंगे कि हाउ वी आर डूइंग, तो वो बहुत इजीली कनेक्टेड वे में हमसे सीख पाएंगे फिर. बिल्कुल. रीत, आप एक विमेंस कॉलेज से आती हैं, आज भी इंडिया में एक विमेन एंटरप्रेन्योर का जो नंबर्स है लाइक अभी भी बहुत कम है, है ना? आधी आबादी के बारे में बहुत सारी बातें हो रही है देश भर में. वी हैव सीन दैट हाउ गवर्नमेंट इज प्लानिंग टू लाइक पॉलिटिकल एम्पावरमेंट की बातें. स्टार्टअप को आप कितना इम्पोर्टेंट टूल मानते हैं फॉर वुमेन्स, एंड स्पेशली हाउ यू आर ट्राइंग टू बिल्ड अप लाइक ए इको सिस्टम इन योर कैंपस जहाँ पे ज्यादा से ज्यादा फीमेल जो हमारे स्टूडेंट्स हैं दे आर पार्टिसिपेटिंग इन इन एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्टअप रिलेटेड एक्टिविटीज. सो ऐसा है कि जैसे बीइंग फ्रॉम अ वुमेन्स कॉलेज, हमको ऐसे को कभी लगा नहीं कि अगर कोई स्टूडेंट मेल होता तो उस वजह से हमारा कॉलेज और ऊपर जाता है, हमारी सोसाइटी और ऊपर जाती. हम सब में ही इतना पोटेंशियल है कि हम एक सोसाइटी को, एक प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा सके. आपने जैसे बोला हमारा कॉलेज इज़ मोस्टली आर्ट्स एंड साइंस,
हमको इतनी नॉलेज साइंस की नहीं है, रिसर्च की आगे नहीं है, बट हमने स्टिल एक प्रोजेक्ट बनाया जिसका नाम इख्तियार है. वी मेक कोल मेड आउट ऑफ कॉफ़ी. कॉफ़ी से हम कोल बनाते हैं जो कि सिर्फ ट्रेडिशनल कोल से सस्ता ही नहीं, बायोडिग्रेडेबल एंड इको फ्रेंडली भी है. तो ऐसा कुछ है नहीं कि वुमेन, एवरी वुमेन हैज़ अ लॉट ऑफ पोटेंशियल, देयर नो वन कैन स्टॉप देम. जो भी बाधाएं हमको आती हैं घर से एंड सोसाइटी से, कॉलेज में अभी फ़िलहाल कम होता है, तो इस टाइम पे अगर हम वुमेन को, वुमेन स्टूडेंट्स को अपलिफ्ट करते हैं तो आगे बहुत काम आएगा. तो इसलिए ही वी हैव दिस इनएक्टिव सोसाइटी एज वेल एज अदर सोसाइटीज इन आर कॉलेज विच आर प्रमोटिंग एंटरप्रेन्योरशिप. ओवर हेयर वी डोंट फील दैट वी वुड हैव बीन हायर विद अ मेल स्टूडेंट और अ मेल रिप्रेजेंटेटिव. सो वी ऑल हैव अ लॉट ऑफ पोटेंशियल. सो चाहत, आप किस तरीके से देखते हो कि ज्यादा से ज्यादा वुमेन्स का पार्टिसिपेशन एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड एक्टिविटीज में हो, एंड हाउ you are trying in your campus? So I would say sir ki women entrepreneur jo hum word use kar rahe hain, it's not a huge term, it's same as a male entrepreneur. So agar hame us cheez tak jana hai, all you have to do is come up with an idea or maybe something you like doing. Kuch bhi aapka passion ho, aapko kuch bhi karna pasand hai, aap usko sell karo. That's the basic idea jo ek startup ka hota hai. You should have that power of selling in you. तो आई वुड पर्सनली से कि अभी भी इफ़ आई लुक एट माई ओन सोसाइटी नेस्ट स्टार्टअप इंक्यूबेटर, वी हैव मोर वुमेन देन मैन इन आवर सोसाइटी. तो इट्स अ गुड थिंग. वाई? बिकॉज वुमेन आर गेटिंग इन टू दैट स्पेस, क्योंकि उनको भी अब रियलाइजेशन हो रहा है दैट येस, इफ़ आई बिगिन अ स्टार्टअप, दैट इज़ हाउ आई गेट इंडिपेंडेंट, आई गेट फाइनेंशियल स्टेबिलिटी एंड आई डोंट हैव टू डिपेंड ऑन अनदर पर्सन कि आप मुझे पैसा दो एंड फिर मैं आगे अपना यू नो कुछ भी स्टार्ट करो. इट्स देम देमसेल्व्स हु आर डूइंग समथिंग बिकॉज दे हैव दैट पोटेंशियल, दे हैव दैट कैपेबिलिटी कि हाँ आई कैन डू इट, एज सिंपल एज दैट. ग्रेट. जब हमने पिछले, स्पेशली मैं अपनी बात करूँ कि पिछले 2-3 सालों में कॉन्टिन्यूसली लोगों के साथ बातचीत करते हुए ध्यान में आया कि कैंपस में जैसे हमने जाना कि वाई दिस इज इम्पॉर्टेंट, हाउ यू यूज टू कन्विंस, वट काइंड ऑफ एक्टिविटीज यू ऑल आर डूइंग, ये सारी बातें लोगों को समझ में आ रही है. बट एक जो सबसे ज़्यादा जो एक हिंड्रेंस, एक चैलेंजेस आता है कि आई एम हैविंग माई ओन एकेडमिक कमिटमेंट, राइट? मेरा तो एग्ज़ाम होने वाला है, मेरे तो बहुत सारी पढ़ाई होने वाली है, एंड आई डोंट थिंक कि ये मेरे लिए बहुत यूजफुल चीज़ है. हाउ यू यूज टू डील विद दिस काइंड ऑफ लाइक सिचुएशन, क्योंकि आप भी खुद स्टूडेंट हो एंड ऑन द सेम टाइम यू आर ऑल्सो वर्किंग विद, क्लोजली वर्किंग विद सो मेनी स्टूडेंट्स इन योर कैंपस. तो आप इस सिचुएशन को कौन, कैसे आप डील करते हो एंड कैसे आप वो जो कहते हैं ना मोमेंटम जो है वो थ्रू आउट द ईयर आप बनाए रखते हो? मे बी यू कैन स्टार्ट. सो मैनेजिंग स्टडीज इन स्टार्टअप्स ऑल टुगेदर इज अ वेरी डिफिकल्ट टास्क. आई वुड नॉट लाइक टू शुगर कोट इट. It takes some time to, you know, take out a specific routine out of your busy schedule and devote that time to the startup you're working on. But agar tum kisi cheez ke liye bahut passionate ho, if you're really passionate about the thing you are going to work and the difference you want to create in the society, then it doesn't matter how many hours you put in or how many hours you are sacrificing, like just for an extra hour of sleep. So studies or startups, they get managed. All you need is a proper routine and discipline, which is the most important in any activity we do, along with dedication. So in sab cheezon se you can overcome the time hindrance which gets through managing startups and your studies. So how you used to manage? Okay, so I am a really big follower of creating a proper routine. When I get up and you know, I just take my pad and write all the stuff I have to go through in a day. So that really helps me. Along with that, I take up those things that I'm really passionate about. So that helps me surf through a lot of unwanted things that I don't want to do. So that just eliminates the procrastination involved. कि जो भी मैं चीज़ करूँ उसमें मैं मेक श्योर करूँ कि आई एम रियली पैशनेट एंड आई वॉन्ट टू डू दिस, तो वो इवेंचुअली अपने आप हो जाती है. तो अकेडमिक्स तो आई यूज टू डिवोट अ पर्टिकुलर टाइम फ्रेम 3 आवर्स एंड बाकी का जो भी टाइम होता था आई यूज टू डिवोट इट ऑन माय स्टार्ट. दीपक, आप किस तरीके से बच्चों को, खासकर उनकी जो अपनी एकेडमिक कमिटमेंट होता है, क्योंकि ये एक जेनरिक ट्रेंड हमें देखने को मिलता है कि बच्चों की पढ़ाई ज़्यादा जरूरत है, उनके लिए करियर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है,
और इन जैसे इस सेक्टर में आपने भी अभी एक हाईलाइट पॉइंट भी आया कि देयर इज सम सॉर्ट ऑफ अनसर्टेनिटी, लाइक कई बार ऐसा फीलिंग होता है, घर से भी प्रेशर होता है. सो आप भी ऐसे फीलिंग्स के साथ रूबरू होते हैं, ऐसे ऐसे मिलते हैं क्या? एंड हाउ यू यूज टू कन्विंस देम, हाउ यू यूज टू सी देम कि दे आर स्टिल इन्वॉल्विंग देमसेल्फ एंड दे आर कमिंग अप विद सम गुड आइडियाज एंड लाइक दे आर सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर? ऑफ कोर्स, एंड इट इज़ प्रीटी नॉर्मल. लाइक हमें जब हम स्टेज में जाते हैं तो हमें नॉर्मल सी फीलिंग आती है कि हम थोड़ा सा डरते हैं कि ये ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ पे हम कोई सिक्योरिटी नहीं मिलता. लाइक गवर्नमेंट जॉब या कोई भी प्राइवेट सेक्टर आप पर्टिकुलर स्टडी कर रहे हो तो थोड़ा सा सिक्योरिटी होती है. बट व्हेन यू आर गोइंग टू डू स्टार्टअप यू डोंट हैव एनी सिक्योरिटी कि आप ये कर रहे हो तो ये सक्सेस होगा या नहीं होगा. बट व्हाट इन माय केस जब मैं क्या मैंने रियलाइज़ किया है कि जब मैं एक स्टडी पे फोकस करता था और बीइंग पार्ट ऑफ टू स्टार्टअप्स, लाइक मैंने दो स्टार्टअप्स अभी करंटली पार्ट हो रहा हूँ इंक्लूडिंग दिस सोसाइटी, लाइक तो तीन चार चीज़ें, तो मैं उसको कैसे मैनेज करता हूँ और वो मैं सोचता हूँ कि वो ज़्यादा बेटर है. लाइक जब हम बस एक जगह पे फोकस कर रहे थे तो हम बस लाइक हमारी थिंकिंग एकदम कॉम्प्लेक्स हो जाती है कि हम बस एक चीज़ पे फोकस कर रहे हैं, कुछ भी नया नहीं कर रहे हैं, तो हमारा खुद का पर्सनल जो ग्रोथ होता है लाइक बढ़ नहीं पाता है. बट हम जब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें इंक्लूड करते हैं अपने पर्सनल चीज़ों में तो उससे हमारा एक स्टेमिना डेवलप होता है जिससे कि हम बेटर कर पाते. और इसमें एक जो मैंने सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यूज़ करता हूँ हर डे कि मैं शाम को डायरी लिखता हूँ, राइट? तो डायरी में जो भी मैं कल आज का जो भी टास्क किया मैंने रेट करता हूँ कि मेरा आज का दिन कैसा था एंड मैं नेक्स्ट दिन कैसा चाहता हूँ. क्योंकि हमारा एक दिन जब बेटर नहीं होगा ना तो वीक बेटर नहीं होगा, वीक बेटर नहीं होगा तो मंथ बेटर नहीं होगा, मंथ नहीं तो ईयर, इस तरह होल लाइफ बेटर नहीं होगी. सो फर्स्ट ट्राइंग टू स्टार्ट जस्ट बेटर वन डे, आप भूल जाओ एक साल बेटर करना है, बस एक दिन को बेटर करो, पूरा ईयर बेटर हो जाएगा. सो आई वुड लाइक टू ऐड टू दैट, जैसे इन्होंने भी अभी बोला, जैसे हम अकेडमिकली सारे एक्सेल कर सकते हैं बट आज की जनरेशन में, आज की एरा में आपको अगर सबसे अलग जाना है तो आइडिया को, आप आइडिया को इम्प्लीमेंटेशन करने में जितनी स्किल्स लगती हैं, जितना हमको सीखने को मिलता है, वो ना कि सिर्फ हमारी पर्सनल डेवलपमेंट में काम आता है बट वो आगे जो आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं दे आर वेरी मच बेटर दैन स्टूडेंट्स हु ओनली फोकस ऑन एकेडमिक्स. जो बच्चा सिर्फ 100 पे 100 ला पाया उस पर इतनी सारी स्किल्स नहीं होंगी जितना 100 में से 70 लाने वाले बच्चे के पास होंगी जिसने एंटरप्रेन्योरशिप में भी काम करा है. उसमें आउट ऑफ द बॉक्स सोचने की जो स्किल है इट इज़ वेरी मच वैल्यूड इन एवरी सेक्टर. सो अपॉर्चुनिटीज आपके पास बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं. आजकल सिर्फ आपका करियर एजुकेशन सिर्फ अकेडमिक से नहीं बनता, आपके पास जो स्किल्स हैं, जो आपने जहाँ काम करा, स्किल्स डेवलपमेंट करी, वो बहुत मैटर करता है. रीत ने बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट को हाईलाइट किया है कि वो क्या चीज़ है जो मुझे इस पूरे काम से मिलने वाला है. फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम थिंकिंग अबाउट ओनली माई सेल्फ, मुझे क्या मिल रहा है, तो रीत ने बहुत अच्छी बात करी कि इस अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्टअप रिलेटेड एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हो तो वो जो स्किल डेवलप होगा, जो आपका एक्सपोजर मिलेगा, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा. सो मैं यहाँ पे, हमारे साथ कई सारे लोग हैं जो पिछले साल भर से इस जर्नी के साथ जुड़े हैं, स्पेशली नीव, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि, और ख़ास करके आपके बातों में वो बाकी जो व्यूअर्स हैं वो भी देख सकते हैं कि इफ़ आई विल बी पार्ट ऑफ एनी सच सोसाइटी, लाइक फॉर एग्जाम्पल मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन इनोवेशन सेल इज हैविंग लाइक 14,000 इंस्टीट्यूशन इनोवेशन काउंसिल अक्रॉस इंडिया. सो मान लो कि हम ऐसे ई सेल में या IAC का हिस्सा बनते हैं अपने कैंपस में, सो व्हाट आई विल गेट इट, मुझे क्या मिलेगा, मैं इतना सारा कुछ सोच रहा हूँ, इतना कुछ कर रहा हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा? सो नीव, आपको क्या मिला है एंड व्हाई यू विल एडवोकेट कि अदर्स शुड आल्सो बी अ पार्ट ऑफ इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप? राइट, सो फर्स्टली लाइक द एकेडमिक्स पॉइंट, आई टोटली एग्री, एकेडमिक्स से आप एक हद तक काफ़ी आपकी डेवलपमेंट होगी बट जो रियल लाइफ डेवलपमेंट होती है वो यही स्टार्टअप्स करके एंड नॉलेज गेन करके, स्किल्स गेन करके ही होती है. एंड जो ऐसे कोई सोसाइटीज़ होती है, ई सेल्स होते हैं हर कॉलेज में, आजकल एवरी कॉलेज हैज़ एन ई सेल और एन इनक्यूबेटर, समथिंग लाइक समथिंग दैट प्रमोट्स एंटरप्रेन्योरशिप ऑन देयर कैंपस. एंड आई थिंक उसको ज्वाइन करके आपको एक बहुत अच्छा नेटवर्क मिलता है. फर्स्टली यू फाइंड अ लॉट ऑफ लाइक माइंडेड इंडिविजुअल्स, हर किसी को कुछ स्टार्टअप बिल्ड करना है, हर किसी के दिमाग में कुछ है कि ये करना है वो करना है, दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग कि आपको बहुत अच्छा नेटवर्क मिल रहा है.
सेकेंडली आई थिंक आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज मिलती है जो आपको नॉर्मली नहीं मिलेगी. अगर कोई स्टूडेंट रोज जाके क्लास में बैठ के पढ़ाई करता है, दे वोंट गेट एन अपॉर्चुनिटी टू वर्क विद अ स्टार्टअप, इंटर्न विद अ स्टार्टअप एंड नो कि वो स्टार्टअप कैसे काम कर रहा है, वो ऑपरेट कैसे कर रहा है, उन्होंने उस स्टार्टअप को लाइक लॉन्च कैसे करा एंड हाउ इज इट आज वो जो खड़ा है पूरा स्टार्टअप वो कैसे खड़ा करा. तो आई थिंक दैट एजुकेशन, वो जो एक प्रैक्टिकल नॉलेज होती है, वो ये सोसाइटीज ज्वाइन करके ही मिलती है. यू कांट गेट दैट इन अ क्लासरूम. अमन, आप सोशल एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर काम कर रहे हैं, यू स्टार्टेड लाइक अ मेंबर एंड नाउ यू आर हैविंग अ लीडरशिप रोल, तो आपको कैसे लगता है कि इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड एक्टिविटीज, अगेन लाइक अदर्स एज फोकसिंग ऑन स्किल्स, बट एज एन इंडिविजुअल यू स्टार्टेड फ्रॉम लाइक अ जीरो, नाउ यू आर टेकिंग अ लीड, तो आपको क्या लगता है कि ये लर्निंग्स हाउ यू विल यूटिलाइज इन योर फ्यूचर? मे बी कई बार लोगों के सवाल होते हैं कि मे बी आई एम नॉट गोइंग टू स्टार्ट माई ओन स्टार्टअप, बट आई एम बिकमिंग अ पार्ट ऑफ द इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड एक्टिविटीज, मुझे क्या मिलने वाला है फ्यूचर में, मेरे करियर में कैसे ये वैल्यू एडिशन करेगा? तो आप कैसे देखते हो इस चीज़ को? सर, जैसे मैं अगर मैं स्टार्टिंग से बताऊँ तो एक बहुत जीरो से शुरू किया. मैं एक ऐसा बच्चा था क्लास 12 से जो बिल्कुल मीन्स काफ़ी शाय था, काफ़ी इंट्रोवर्टेड पर्सन था, मीन्स मुझे बात करने से भी लोगों से बहुत डर लगता था. जब मैं सोसाइटी आया, जैसे नीव ने बोला कि यार नेटवर्किंग होती है, थोड़ा लोगों से बात करना पड़ता है अगर आपको कुछ काम या कुछ डिस्कस करना, तो लोगों से बात किया, सीखा कि मीन्स हमें दूसरों के बारे में, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमें अपने में फोकस करना चाहिए, मुझे लगता है आपको दूसरों को भी देखना चाहिए क्या कर रहे. कंपेयर मत करो बट देखो तो सही कि वो आदमी क्या कर रहा है, तो आप उससे भी सीख पाओगे. अगर आप दूसरों से भी सीखोगे तो आप में थोड़ा ग्रोथ आएगा कि हाँ लेट सपोज एक्स पर्सन ये काम कर रहा है तो मेरे को भी शायद इसमें इंटरेस्ट है, तो मैं एक बार ट्राई करने में कोई चांस नहीं रखता. तो यही स्टार्टअप है कि बेसिकली अगर लग रहा है आपको कि आप ये चीज़ यहाँ से सीख रहे हो, तो मुझे लगता है वो इम्प्लीमेंट भी होती है फ्यूचर में. मेरी लीडरशिप, कम्युनिकेशंस, नेगोशिएशन स्किल्स, पीआर, जैसे अभी मैं पीआर एंड आउटरीच हेड बना, तो मुझे बहुत सारी नेगोशिएशंस करने में बहुत ईजी वे हो गया कि मैंने पूरा एक साल उसमें काम दिया अपना, सोशल मीडिया एंड एवरीथिंग, मैंने बहुत कुछ सीखा. तो ऐसा नहीं था कि मैंने एक सोसाइटी सिर्फ एक ही स्किल सीखी, काफी ब्रॉडर एस्पेक्ट्स में मैंने बहुत सारी स्किल सीखी. सो अभी हमारी जो बातचीत जो सुन रहे हैं दर्शक, कुछ समझ सकते हैं कि अगर आप इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड एक्टिविटीज का हिस्सा बनेंगे तो हो सकता है कि आप अपना स्टार्टअप ना शुरू करें, बट आप किसी स्टार्टअप में अगर जुड़ेंगे एज अ प्रोफेशनल, यू विल एड वैल्यू बिकॉज यू आर कमिंग अप विद द एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट. जब मैं बात करता हूँ एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट की, एक कैंपस में कैसा कल्चर क्रिएट होना चाहिए ताकि एक इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्टअप को लेकर एक लोगों के बीच में एक उत्सुकता हो, एक क्यूरियस होकर हमारे पास क्रिएटिव माइंड्स आए. आप अपने कैंपस में किस तरीके से इस क्रिएटिविटी को, इस इनोवेटिव थिंग्स को बढ़ावा देने के लिए, कैसे लोगों को एंटरप्रेन्योरशिप के साथ जुड़ने के लिए काम करते हैं, मैं जानना चाहूँगा. इसलिए मैं आई विल इन्वाइट, बिकॉज वी आर हैविंग रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम डिफरेंट कॉलेजेस, फर्स्ट आई विल इन्वाइट फ्रॉम हंसराज कॉलेज कि आप हंसराज कॉलेज में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको अट्रैक्ट करती है कि हम एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्टअप को लेकर काम करें. राइट, सो आई थिंक सबको मैं पहले ये बताना चाहूँगी कि एवरीवन कैन बी एन एंटरप्रेन्योर, इट्स ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है. आई एम ऑल्सो फ्रॉम अ वेरी नॉन बिजनेस बैकग्राउंड. आई थिंक सब अपनी एवरीडे लाइफ में आई थिंक कि हैक या कोई जुगाड़ तो करते ही हैं, एंड जुगाड़ इसका बेसिक प्रोफेशनल वर्ड बिजनेस या स्टार्टअप होता है. सो आई ट्राई टू इनकरेज एवरीवन बाय टेलिंग दैट, एंड ऑल्सो आई थिंक शार्क टैंक से थोड़ा बहुत आइडिया सबको पता ही चल गया है स्टार्टअप एंड बिजनेस के बारे में. सो वी डू फन एक्टिविटीज रिलेटेड टू दैट. मिरांडा हाउस में आप किस तरीके से एक एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर कल्चर क्रिएट करने में कौन सी ऐसी फैक्टर्स है जो लगता है कि लोगों को अट्रैक्ट करता है कि दे शुड बी अ पार्ट ऑफ योर सोसाइटी एंड दे शुड लाइक बिकम एन एंटरप्रेन्योर? सो वी इन्वाइट वेरियस फाउंडर्स टू आर कॉलेज ताकि वो अपना जर्नी कैसे उन्होंने शुरू करा बता पाए. हमने अभी रिसेंटली ही ब्लू टोकाई के फाउंडर को इन्वाइट करा था. उन्होंने हमको बताया कि कैसे उन्होंने सिंपल कॉफ़ी से एक इतना बड़ा स्टार्टअप बना लिया. अब हर एक स्टेट में ब्लू टोकाई का कैफ़े पाया जाता है. कैसे वो सिर्फ एक बेसिक कॉफ़ी या चाय टाइप के आइटम से इतने सारे वेरिएशंस और इतना बड़ा 1,000 करोड़ का स्टार्टअप बना पाए हैं. तो ऐसे लोग को हम इन्वाइट करते हैं, वो अपना स्टूडेंट्स को जब जर्नी बताते हैं उतने में ही, उतने सेशन में ही सबके अंदर बहुत मोटिवेशन जागती है. जो अंदर थोड़ी फायर सेल्फ डाउट की वजह से दब रखी होती है उनको देख के इंस्पायर होते हैं बच्चे, एंड देन दे वॉन्ट टू वर्क, देन दे ट्राई टू वर्क अहेड.
उन जैसे उन फिर आइडियाज़ को हम आगे इम्प्लीमेंटेशन कर कैसे करें, इनसे हमको बहुत हेल्प मिलती है. फाउंडर्स से बात करके कि उन्होंने अपने आइडियाज़ कैसे इम्प्लीमेंट करें, बहुत मोटिवेशन, बहुत इंस्पिरेशन मिलती है. तो हम ऐसे अप्रोच करते हैं अपने कॉलेज में. हमारे साथ श्री गुरु गोविंद सिंह कॉलेज ऑफ कॉमर्स से विद्यार्थी है. आप अपने कैंपस में किस तरीके से एक कल्चर क्रिएट कर रहे हैं ताकि एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर लोगों में एक उत्सुकता लगे एंड दे आर ज्वाइनिंग योर सोसाइटी? सो नेस्ट जो हमारा स्टार्टअप इंक्यूबेटर है, उसने रिसेंटली एक बूट कैंप कंडक्ट किया जिसमें बॉम्बे शेविंग कंपनी, द आयुर्वेदा कंपनी से ऐसे फाउंडर्स आए. तो ये सारे ये फाउंडर्स सेशन जो भी होते हैं, सो दे मोटिवेट द कॉलेज स्टूडेंट्स राइट टू यू नो स्टार्ट समथिंग ऑफ देयर ओन सो दैट दे कैन बी अ जॉब मेकर रादर देन अ जॉब सीकर. सो दैट रियली हेल्प्स inculcating a sense of entrepreneurship around the campus. Along with this, our faculty, even our principal, is in he really promotes entrepreneurship within the campus as well. So aise matlab baatein karna logo se ki kya startups ho rahe hain, kya matlab kuch bhi jo bhi startup ecosystem mein new ho raha hai kuch bhi, to in sab cheezon se hamare campus mein entrepreneurship ko lekar awareness aur badhti hai. And NEST really makes an takes an initiative कि वो इन सब चीज़ों में पार्ट ले सके और अपना मेजरली कॉन्ट्रीब्यूट कर सके. किरोड़ी मल किस तरीके से अपने कैंपस में एक कल्चर क्रिएट कर रहे हैं एंड हाउ यू आर सीइंग दैट दिस फैक्टर्स आर लाइक वेरी लाइक की फैक्टर जो बच्चों को अट्रैक्ट करता है कि वो भी इस जर्नी के साथ आगे बढ़े? सर, जैसे नए बच्चे जो आते हैं उनका सबसे बड़ी बात रहती है कि मैं अपने बाद में ट्रस्ट कैसे करूँ. तो ट्रस्ट के लिए मुझे लगता है जैसे बहुत से, जैसे हम जो एक एनपीयू है, प्रॉपर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, हम जितने भी प्रॉफिट अर्न्स करते हैं सारा हम कम्युनिटी मेंबर्स को हमारे दे देते हैं. वी हैव अ टीम ऑफ 13 कम्युनिटी मेंबर्स एंड डिफरेंट डिफरेंट नोएडा एंड एवरीथिंग मीन्स दूसरी दूसरी जगह. तो द मेन थिंग जो हम वो करते हैं जिससे उनको ट्रस्ट बिल्ड हो गया कि एंटरप्रेन्योरशिप, हम करते हैं एलुमनाई को यूज़ करते हैं. जैसे लेट्स सपोज जो मेरा पिछले वो थे उन्होंने जो काम किया उनको अब वो लाइफ में कैसे काम कर रहे हैं, हम वो उसके लिए एक सेशन कराते हैं ऑनलाइन मीट. तो वो अपना बताते हैं कि उनकी कैसी जर्नी रही, उन्होंने क्या क्या सीखा अपने इनैक्टस की एमसी में, और वो अपने बच्चों को बताएंगे कि मीन्स यार दिस थिंग हेल्प्स इन फ्यूचर, जो तुम्हें पता भी नहीं लगेगी ये चीज़ हमें कैसे पता चल रही है. तो हम इस चीज़ में ज़्यादा फोकस करते हैं एल्यूमनी को जोड़ना या अपने पुराने विद्यार्थियों को जोड़ना, स्पेशली जो स्टार्टअप फाउंडर्स हैं या फिर किसी स्टार्टअप के साथ जुड़े हुए हैं उनको भी जोड़ने का जोर कर हम अपने कैंपस में कंटिन्यूअसली बुलाकर भी एक अच्छा कल्चर क्रिएट कर सकते हैं. इट्स अ गुड एग्जांपल. सर, एक चीज और ऐड करूंगी कि केएमसी इनएक्टिस में स्पेशली हम लोग ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन करते हैं हर डिपार्टमेंट में. मान लीजिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है तो उसमें ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन होता है जहाँ पर मेंबर्स हर एक आइडिया देता है, कुछ भी हमारे जो भी प्रोडक्ट होता है उसके डाइवर्सिफिकेशन का या एक्सपेंशन का आइडिया देता है, जिसके थ्रू आपका क्रिएटिव थिंकिंग पहले तो बढ़ती है, प्लस जब आप दूसरों का आइडिया सुनते हो ना तो आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली नए थॉट्स आना शुरू हो जाता है एंड यू स्टार्ट थिंकिंग ब्रॉडली. तो वो एक अच्छा स्टेप होता है एक इंडिविजुअल को कैसे एक ब्रॉडर स्पेस में लाया जाए. पहले तो ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन एंड सेकंड इज कम्युनिटी विजिट. जो हमारी कम्युनिटी है हम लोग वहाँ पर बच्चों को ले जाते हैं और दिखाते हैं कि कैसे वो हमारी जो कम्युनिटी मेंबर्स है वो काम कैसे करते हैं. तो इससे बच्चों को इंसाइट मिलता है कि कैसे काम हो रहा है और कैसे एक बिजनेस मॉडल कंडक्ट हो रहा है. तो ये प्रोसेस बच्चों को, जो हमारे टीम मेंबर्स हैं सोसाइटी के, उनको प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने में भी हेल्प करता होगा एंड नो डाउट दे आर आल्सो सीइंग थिंग्स फ्रॉम द फर्स्ट हैंड की कैसे चीजें हो सकती है. कालिंदी कॉलेज की क्या स्टोरी है, वहाँ पे किस तरीके से आप कल्चर क्रिएट कर रहे हैं? मोर और लेस सिमिलर टू व्हाट माय फ्रेंड्स हियर हैव स्पोकन. हम इस साल से स्पेशली हमने हमारा फर्स्ट एंटरप्रेन्योरियल फेस्ट ऑर्गेनाइज करा था. इट्स कॉल्ड उद्यमिता. सो उद्यम इन इट सेल्फ मीन्स एंटरप्रेन्योरशिप. सो द फेस्ट इन इट सेल्फ ट्राइड टू सेलिब्रेट एंटरप्रेन्योरशिप एंड कैसे बिजनेस काम करता है. इसके अंदर वी डिड लाइक आई थिंक ऑलमोस्ट इन एवरी सोसाइटी, लाइक स्पेशली व्हेन इट कम्स टू बिजनेस रिलेटेड सोसाइटी, साल में एक बार फेस्ट होता ही है एंड उसमें कॉम्पिटिशन्स होते हैं लाइक बी प्लान कॉम्पिटिशन्स एंड केस स्टडी कॉम्पिटिशन्स. सो दीज आर अ वेरी गुड वे कि मतलब हम नॉट पीपल फ्रॉम जस्ट आर कॉलेज बट हम दूसरे कॉलेजेस एंड दूसरी सोसाइटी के लोगों को भी इंकरेज करें कि वो अपने आइडियाज़ आगे लेकर आएँ. क्योंकि जैसे हम पहले भी हम बहुत बार बात कर चुके हैं, एक हेजिटेशन रहता है बहुत बार लोगों में कि जो मैं सोच रही हूँ इज़ इट इवन वायबल, क्या डज इट मेक सेंस.
तो बहुत बार लोग अपने आइडियाज ऐसे लेकर आगे आते हैं एंड व्हेन दे गेट इन टच विद एक्सपर्ट्स, जो जजेस होते हैं वो अपने आइडिया लाइक दे गिव देयर फीडबैक कि हम यू नो आप अपने बिजनेस को कैसे ठीक कर सकते हो. सो दैट इज़ वन गुड वे जिसमें हम एक एंटरप्रेन्योरियल एनवायरनमेंट बना सकते हैं कैंपस में. सेकेंडली यू नो कीपिंग स्पीकर सेशंस हमारे एल्यूमिनाई से मिलवाना एंड ऑल्सो नॉट जस्ट विद द मेम्बर्स जो हमारी सोसाइटी में हैं बट जो इन जनरल स्टूडेंट्स हैं उनके साथ कनेक्ट करना, उनको बताना कि हमारी सोसाइटी क्या करती है, हम कैसे स्टार्टअप्स एंड कैसे बिजनेसेस के साथ काम करते हैं, हम कैसे कम्युनिटी की अपलिफ्टमेंट करते हैं, ताकि क्योंकि वो हमारी सोसाइटी के अंदर नहीं है उनके अंदर ये हिचक नहीं आनी चाहिए कि हम अपनी चीज़ स्टार्ट नहीं कर सकते. बिल्कुल. सो हमने देखा कि किस तरीके से इन कैंपसेस में और ये बच्चे इन्होंने अपनी बातें बताई कि किस तरीके से कौन सी ऐसी फैक्टर्स हैं जो एक अट्रैक्ट करता है, एक इकोसिस्टम बिल्डअप करता है. हमने बहुत सारी बातें करी बट एक बहुत एक महत्वपूर्ण पहलू ये भी है कि एज एन इनेबलर व्हेन यू आर वर्किंग, आई डोंट थिंक कि पूरा कैंपस में सब कुछ एक बहुत ही फेवरेबल रहता होगा. देर आर सम सॉर्ट ऑफ चैलेंजेस, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो एक प्रॉब्लम क्रिएट करती है. आई विल फर्स्ट स्टार्ट विथ हमारे टीम में हमारे साथ हंसराज कॉलेज से जो फाइनेंस को संभालते हैं. बच्चों के साथ एक मेजर सवाल आता है कि मान लो कि मैं सोसाइटी के साथ जुड़ता हूँ एंड आई एम हैविंग सम आइडिया, आई वांट टू वर्क माय ओन यू नो स्टार्टअप, बट फंडिंग कहाँ से आएगा, कौन मुझे पैसा देगा, कैसे हम अपना बिजनेस शुरू करेंगे, हमारे घर में कोई पैसे का सोर्स नहीं है मे बी, और मे बी पीपल विल नॉट रिलाई ऑन मी टू इन्वेस्ट. सो क्या आप भी ये इसको एक चैलेंज की तरह देखते हैं, एंड इफ यस व्हाट काइंड ऑफ एक्टिविटीज यू आर कंडक्टिंग योर कैंपस सो दैट दोज हु आर लाइक एंटरप्रेन्योर, दोज हु आर हैविंग सम गुड आइडियाज, दे आर हैविंग सम सॉर्ट ऑफ बिलीव की एक ट्रस्ट की अगर मैं इस सोसाइटी के साथ जुड़ता हूँ या इस सोसाइटी की एक्टिविटीज में आता हूँ दे विल हेल्प अस. हाँ, तो ये काफ़ी सही में भी काफ़ी बड़ी दिक्कत है, क्योंकि अगर किसी के पास कोई आइडिया है तो ज़रूरी नहीं है कि उसको पैसे मिल जाएंगे, क्योंकि अगर हम DU में कॉलेजेस में हैं तो ये जो फंडिंग वाला चीज़ है ये जो IIT IIMs वगैरह में ही रिस्ट्रिक्टेड है, क्योंकि उनके एलुमनाई नेटवर्क उनको हेल्प कर देती है. तो हमें इस चीज़ को काफ़ी प्रमोट करना पड़ता है कि कैसे हम अगर अलग अलग एंजल इन्वेस्टर्स को अपने कॉलेज में लेकर आए, उनके साथ सेशन करवाए, वो प्रमोट करें अपने चीज़ को कि कैसे एक स्टूडेंट आइडिया को किस तरह से आइडिया से प्रोडक्ट पे जाए, प्रोडक्ट से कैसे उसको पिच करे. आइडिया को पिच करना, मार्केट करना ज़्यादा आना चाहिए. उस चीज़ के लिए हम काफ़ी सारे सेशंस रखते हैं और फिर काफ़ी सारे जो एलुमनाई नेटवर्क है हमारी उनको हम बुलाते हैं जिन्होंने ट्रेडिशनल रूट नहीं अपनाया था, जैसे राजीव चावला अभी थोड़े दिन पहले वो आए थे. ही डिड नॉट टेक प्लेसमेंट्स एंड ही इज़ दी IIM SME की चेयरमैन है वो. तो वो आके काफ़ी ज़्यादा स्टार्टअप कल्चर को प्रमोट कर रहे थे कि हाउ कैन वी नॉट टेक द ट्रेडिशनल रूट एंड गो इन टू द स्टार्टअप कल्चर एंड मेक आवर करियर इन दैट पार्ट. तो ऐसा करके हेल्प करते हैं. चाहत, आपने कौन से ऐसे चैलेंजेस देखे हैं जो आपको लगता है कि जब आप काम कर रहे हैं इस स्पेशलाइज्ड एरिया पे, तो आपने वो कौन से ऐसे चैलेंजेस जो यू विल लव टू हाईलाइट? आई वुड से सबसे पहले तो बच्चे बात नहीं करते, दे हैव एन आइडिया बट दे डोंट नो हु टू अप्रोच, हाउ टू अप्रोच. तो द फर्स्ट थिंग, ये सबसे बड़ा चैलेंज रहता है कि जो सामने वाला बंदा है उसके पास आइडिया, अच्छा आइडिया है, बट वो उसको प्रेजेंट कैसे करे. तो दिस इज़ द फर्स्ट थिंग दैट वी हैव नोटिस्ड अपने कैंपस में. सेकेंड, आई वुड से उनको गाइड कौन करेगा, उनको मेंटर कौन करेगा, या अच्छा मेरे पास आइडिया अब मैं आगे क्या करूँ, दैट इज़ द मेन क्वेश्चन. तो दैट इज़ वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम्स कि दे हैव एन आइडिया बट हाउ टू एग्जीक्यूट दैट आइडिया, हाउ टू इम्प्लीमेंट द आइडिया दैट दे हैव अ लॉट ऑफ डिफिकल्टी उस चीज़ में. एंड इवन आफ्टर वी आर हेल्पिंग दैम विद देयर आइडिया विद द इम्प्लीमेंटेशन, मे बी MVP भी हो गया, सब कुछ हो गया, अब मार्केट कैसे करें, वॉट इज़ द टारगेट ऑडियंस, कौन से हम सोर्सेज यूज़ कर सकते हैं, कौन से मीडियम्स यूज़ कर सकते हैं, सोशल मीडिया करना है, वर्ड ऑफ माउथ करना है, कि स्टार्टअप इज़ मेड, द MVP इज़ रेडी, बट हाउ डू आई फाइंड द पीपल, हाउ डू आई फाइंड माई कंज्यूमर, दैट इज़ ऑल्सो वेरी बिग चैलेंज. यस, एंड आप इस चैलेंज को शॉर्ट आउट करने के लिए क्या सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं? सो वी ट्राई कनेक्टिंग जितने भी कॉलेजेस में हैं, सो वी ट्राई कनेक्टिंग पीपल इन आर कॉलेज एंड करंटली वी आर ऑल्सो ट्राइंग टू कनेक्ट टू अदर स्टूडेंट फाउंडर्स जो अक्रॉस दिल्ली यूनिवर्सिटी या बाकी कॉलेजेस में भी हैं, बेसिकली हु हैव द सेम थिंकिंग एज वी हैव, दे वॉन्ट टू प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप, वी वॉन्ट टू प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप. सो वी ट्राई टू कनेक्ट विद पीपल, वी ट्राई टू कनेक्ट टू आर एलुमनाई नेटवर्क एज वेल, एंड currently we're trying to connect with other people also, जिससे हम
फंडिंग रेज नहीं बोलूँगी मैं, बट जो सिर्फ एक हेल्प आउट कर सकते हैं हमें, तो हम उनसे भी करते हैं ट्राई करते हैं कनेक्ट करने के लिए। बिल्कुल, कई बार ऐसा भी होता है कि बच्चे सोचते हैं कि मे बी आई एम गुड इन प्रोडक्ट डेवलपमेंट, मे बी आई एम गुड इन आइडिएशन, मुझे पता है कि ये समस्या इसको सॉल्व करना चाहते हैं, बट मे बी दे आर नॉट हैविंग लाइक अवेयरनेस, नॉलेज अबाउट मेनी थिंग्स, लाइक जैसे मार्केट रिसर्च की बातें हुई, कैसे हम अपनी कंपनी शुरू कर सकते हैं, कैसे हम अपनी मार्केटिंग कर सकते हैं। सो हमारे बीच में ऐसे कोई एग्जाम्पल है जहाँ पे आप यू आर फोकसिंग ऑन लर्निंग देयर डेवलपमेंट, मैं चाहूँगा कि वैसे एक्सपीरियंसेस शेयर करें। तो पहले मैं ये हाईलाइट करना चाहूँगी कि जिस किसी के पास भी एक स्टार्टअप आइडिया होता है तो वो इस बात से डरता है कि मैं उस चीज़ को अप्रोच कैसे करूँ, हाउ डू आई इनफॉर्मली टॉक टू पीपल और हाउ डू आई कन्वे माई आइडिया टू अदर्स। तो इस चीज़ को कॉम्बैट करने के लिए नेस्ट वॉज इस्टेब्लिश्ड। तो बेसिकली हमारा जो काम है इट इज़ बेसिकली फोकस्ड ऑन स्टूडेंट एंटरप्रेन्योर्स हु जस्ट हैव एन आइडिया, दे जस्ट नीड टू स्टार्ट विद एन आइडिया एंड आफ्टर दैट वी आर हियर बिल्डिंग योर MVP, मार्केट रिसर्च, मार्केटिंग, ब्रांडिंग, सो वी केटर टू ऑल ऑफ दोज थिंग्स। कमिंग टू द लर्निंग पार्ट, जो हमारा स्टार्टअप इकोसिस्टम है, एज आई मैंशनड अर्लियर कि हमको अपडेटेड रहना पड़ता है रिसेंट ट्रेंड्स में, देर आर अ लॉट ऑफ इनोवेशन्स हैपनिंग अराउंड द वर्ल्ड एंड वी शुड बी अपडेटेड, ताकि उससे हमारा एक थिंकिंग चैनल बन जाए कि हम उस चीज़ को इस्टेब्लिश करके सोच पाएँ कि इससे हम और क्या कर सकते हैं। तो इट जस्ट इनकलकेट्स अ सेंस ऑफ होलिस्टिक लर्निंग अमंग यू कि हाँ हम कैसे सोचें। तो लर्निंग इट्स अ लाइफ लॉन्ग जर्नी कि अगर तुम्हें कुछ करना है कुछ भी लाइफ में, सो यू हैव टू लर्न एंड नॉट जस्ट फॉर अ पर्टिकुलर टाइम लाइक फॉर सम ईयर्स और फॉर सम मंथ्स, यू हैव टू लर्न थ्रू आउट योर लाइफ, सो दैट्स व्हाट गाइड्स अस। यस रीत, यू वांट टू ऐड? सो जैसे आपने बोला हम कैसे अपना टारगेट ऑडियंस ढूंढते हैं, तो इसलिए हमारा जो एक प्रोजेक्ट है इख्तियार, हमने कॉफ़ी से कोल भी बनाया, कॉफ़ी से हमने क्ले भी बनाया। नाउ कॉफ़ी क्ले टारगेट्स ऑडियंस विच इज़ टोटली डिफरेंट फ्रॉम कॉफ़ी कोल। तो कॉफ़ी क्ले के लिए हम बहुत सारे स्कूल्स में इसको प्रोवाइड करते हैं कॉफ़ी क्ले को, एंड वी वर्कशॉप्स हम करवाते हैं स्कूल्स में, तो जिससे बच्चे कॉफ़ी क्ले से कुछ ऑर्नामेंट्स बनाते हैं, जो क्ले एक्टिविटीज ऑलरेडी बच्चे करते हैं बट वो सिंथेटिक क्ले होती है। तो उस वे में हम अपना टारगेट ऑडियंस ढूंढते हैं, उनसे उनको हम अपने प्रोडक्ट्स प्रमोट कराते हैं कि कैसे हम इको फ्रेंडली क्ले कॉफ़ी से भी बना सकते हैं और उससे भी हम फन एक्टिविटीज़ करके अपना प्रोडक्ट आगे प्रमोट कर सकते हैं। हमारे इन सारे काम में एज ए स्टूडेंट इनेबलर आप कैंपस में बहुत फ्रीली काम करते हैं, एक एक ऑर्गेनाइज सिस्टम है, यू आर हैविंग अ टीम एंड इट्स लाइक अ कंटिन्यूसली एक फ्लोटिंग पॉपुलेशन की तरह, कि एक बैच जाता है दूसरा बैच आके उसको गवर्न करता है। सो आई जस्ट वांट टू लाइक मे बी वन पर्सन फ्रॉम दिस होल ऑडियंस जस्ट हाईलाइट कि हाउ यू यूज टू ट्रांजिशन फ्रॉम वन बैच टू अनदर बैच एंड व्हाट काइंड ऑफ प्रोसेस यू यूज टू फॉलो। यस अमन, सो पहली चीज जैसे मैं अभी वो बना सी टी मेम्बर बना, कोर टीम मेम्बर बना, जैसे पीयर एंड आउटरीच, तो जैसे अगर मैं नेक्स्ट ईयर अपने जो भी मेरा होगा उसको मैं जब अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होगा तो हमारी प्रॉपर मीटिंग होती है कि मीन्स कि व्हाट काइंड ऑफ रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ही और शी हैज़ टू डू एंड मीन्स उनसे क्या एक्सपेक्टेड है। तो हम एक पॉइंट ऑफ एक्शन भी बनाते हैं, तो पॉइंट ऑफ एक्शन एक डॉक्यूमेंट होता है, तो उसमें उनको पूरे साल का एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाना पड़ता है कि हम वो क्या क्या प्लान कर रहे हैं। नॉट रियली मीन्स वो चेंज भी कर सकते हैं टाइम टू टाइम, क्योंकि इतना लंबा विजन यू नेवर नो कि कब क्या सिचुएशन हो, कब आपको क्या चेंजेस करने पाए, तो हम उनमें ज़्यादा फोकस करते हैं और एक शॉर्ट टर्म POA बनाते हैं जिसमें जैसे 2 to 3 months का होता है, तो जिससे बच्चों को एक प्रॉपर पाथवे पता चल जाता है कि हाँ हमें ऐसे ऐसे चीज़ों को फॉलो करना है और हम तो वैसे ही मीन्स वी कैन ऑल्सो गाइड कि ऐसे ऐसे, तो हम 1-to-1 मीटिंग सेशन रखते हैं बेसिकली विद अवर वो। वन मोर इम्पॉर्टेंट पॉइंट अबाउट ट्रांजिशनिंग मतलब वन कोटिंग टू अनदर इज ट्रांसफ़र ऑफ इंफॉर्मेशन एंड यू नो डेटा। सो मोस्ट ऑफ द टाइम्स बहुत सारी ऐसी चीज़ें रहती हैं जो एक कोर टीम के कुछ सिलेक्टेड लोगों को ही पता होती हैं, कुछ यू नो ऐसा सीक्रेट्स होते हैं जो बहुत कॉन्फिडेंशियल रहते हैं। सो इंश्योरिंग कि ये सारी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं कि मतलब अगर मुझे कोई फॉर एग्जाम्पल कोई पर्टिकुलर रॉ मटेरियल सोर्स करना है तो मैं किस डीलर के पास जाऊँगी, हम
किसी भी प्रोडक्ट के इम्प्रूवमेंट के लिए किस पर्टिकुलर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रहे हैं. हैंडिंग डाउन ऑल दीज इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन टू द नेक्स्ट कोर टीम इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, बिकॉज उनको अगर पता नहीं रहेगा कि पिछले साल क्या क्या चीज़ें चल रही थी तो फिर दे विल हैव टू स्टार्ट एवरीथिंग फ्रॉम स्क्रैच. सो बेसिकली ऑल द डेटा ट्रांसफर एंड यू नो ऑल द इम्पॉर्टेंट कॉन्टैक्ट्स एंड अभी तक हमारे कितने रिपोर्ट्स एंड रिसर्च चल रहे थे जो आगे और कंटिन्यू होने चाहिए, इफ देर वर एनी काइंड ऑफ डेड एंड्स तो उससे रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन नेक्स्ट कोर में पास करना इम्पोर्टेंट. yes. राशि और अमन ने काफी इम्पोर्टेंट हाईलाइट किया कि कैसे वो एक बैच दूसरे बैच को अपना बैटन थमाता है कि चलो ये पूरा प्रोसेस कंटिन्यू रहे. एंड देन वी यूज टू सी कि पीपल आर लाइक गेटिंग सम सॉर्ट ऑफ प्रमोशन, कि कुछ अपने रोल जो उनका प्रीवियस रोल था वो चेंज होता है. बट दीपक आपसे मेरा सवाल है कि ये टीम बनाते कैसे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हमारे साथ जो जुड़े हुए हैं अभी देख रहे हैं वो अपने कॉलेजेस में एक क्वेश्चन आता है कि कैसे हम बच्चों की टीम बनाए, कैसे आइडेंटिफाई करें राइट पर्सन. सो आप क्या प्रोसेस करते हैं? सो बिल्डिंग ए टीम इज नॉट ए पीस ऑफ केक. जैसे एक माँ के लिए बच्चा जितना इम्पोर्टेंट होता है, उसी लिए किसी भी टीम के लिए उसका जो टीम पार्टनर है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है. सो हम उसको कैसे डिसाइड करते हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए? फर्स्टली वी स्टार्ट विद जस्ट नॉर्मल डिस्कशन कि आप क्या समझते हो. लेट सपोज हमें एंटरप्रेन्योर डिपार्टमेंट में किसी को लेना है, ठीक है, आप एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में क्या जानते हो, व्हाट योर विजन एंड मिशन, लाइक आप क्या सोचते हो कि ये कहाँ तक आप इसे ले जा सकते हो. ठीक, उनकी जैसी थिंकिंग होती, क्योंकि आप जिसके लिए या जो भी चीज़ बनना चाहते हो उसके बारे में आप एटलीस्ट इनिशियल चीज़ें आपको मस्ट है कि वो जानो आप, या तो एटलीस्ट आप पहले से कहीं रिसर्च करो या कुछ भी करो तो वो पहले देखते हैं. उसके बाद इन आवर ऑर्गेनाइजेशन फायर इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, वो होगी देन अदर चीज़ आप लैग कर रहे हो फिर भी यू आर गुड टू गो, बट इफ यू आर नॉट देन यू विल ईजली डिस्क्वालीफाइड. सो यू यूज टू आइडेंटिफाई दोज हु आर लाइक हैविंग पैशनेट और इंटरेस्टेड, उनको आप अपनी टीम का हिस्सा बनाते हैं. यू यूज टू असाइन दोज रोल्स एज पर देयर कैपेबिलिटीज और मे बी स्किल सेट, राइट? या दैट्स इट. हम अपने इस बातचीत को एक एक आखिरी चरण में जाना चाहते हैं और इस सोच के साथ जाना चाहते हैं कि एज एन स्टूडेंट इनेबलर आप अपने कैंपस में कॉन्टिन्यूसली काम कर रहे हैं एंड यू ऑल आर अ पार्ट ऑफ द लार्जर विजन कि इंडिया को स्टार्टअप हब बनाना है, इनोवेशन हब बनाना है. एज ए नेशन वी आर हैविंग अ टारगेट कि बाई 2047 वी विल बी अ डेवलप्ड नेशन एंड इन दैट डेवलप्ड नेशन भारत में स्टार्टअप, एंटरप्रेन्योरशिप, IPR इन सब के मामले में भी भारत डेवलप्ड होगा, राइट? सो उसको लेकर हमारा क्या विजन है? मैं चाहूँगा कि आप कैसे सोचते हैं कि भारत जब 2047 में जब डेवलप्ड नेशन बन रहा होगा तो स्टार्टअप, इनोवेशन, एंटरप्रेन्योरशिप के टर्म्स में हम किस तरह का एक देश देखना चाहते हैं एंड व्हाट नीड्स टू बी डन? सो करेंटली देयर आर अबाउट 300 यूनिकॉर्न्स इन द वर्ल्ड एंड 66 ऑफ देम आर मेड बाय इंडियंस. सो जब तक हमारे 2047 का मकसद पूरा होगा, सो आई बिलीव देर विल बी मोर नंबर ऑफ़ यूनिकॉर्न्स बाय इंडिया एंड ऑल्सो कुछ सेक्टर्स ऑफ इंडिया जैसे पॉवर्टी और एडुकेशन विल ऑल्सो बी सक्सीडिंग इन दैट. एंड जो अनएम्प्लॉयबिलिटी रेट है जो अभी थोड़ा ज़्यादा हो रखा है इंडिया में वो भी कम हो सकता है. सो दैट्स माई विश. जो 2047 का हमारा विजन है विकसित भारत का, उसके लिए सरकार अभी से काफ़ी सारी चीज़ें में ध्यान दे रही है, जैसे स्टार्टअप इंडिया स्कीम, मुद्रा लोन वगैरह. मेरा जो विजन है वो ये है कि 2047 तक हमारी सरकार काफ़ी ओपन हो, ओपन टू डिस्ट्रप्शन. जैसे जब ऊबर आया था US में तो काफ़ी सारा डिस्ट्रप्शन लेकर आया था, वो काफ़ी सारे टैक्सीज लोग उसने तोड़ा था, बट गवर्नमेंट वॉज रेडी टू चेंज, दे वर अडॉप्टेबल. वो मैं चाहता हूँ कि हमारी सरकार भी काफ़ी ज़्यादा अडॉप्टेबल हो जाए चेंज. सो जो हमारी सरकार सपना देख रही है 2047 में विकसित भारत की, तो यूनिकॉर्न्स तो जरूरी हैं ही, बट हमारे जैसे कंट्री में स्मॉल स्केल बिजनेस बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं. जैसे कि जिस स्टेट से मैं आता हूँ वहाँ मैं देखता हूँ कि अगर एक इंडिया की बात की जाए, उसकी पर कैपिटा इनकम की बात की जाए और हमारे स्टेट की बात की जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है. तो उस लूप होल को कम करने के लिए स्मॉल स्केल बिजनेसेस पे बहुत ज़्यादा हमें ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि लोगों के पास आइडियाज़ तो हैं पर उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए उनके पास एक बेस नहीं है. तो उस बेस को अगर गवर्नमेंट सपोर्ट करती है तो उसमें काफ़ी अच्छा होगा. सो अगर अभी एक इंडिया का डेमोग्राफिक देखें तो वी हैव अ रियली गोल्डन अपॉर्चुनिटी हियर. जो इंडिया की यूथ पॉपुलेशन एंड वर्किंग क्लास है वो बहुत अच्छी परसेंटेज ऑफ द पॉपुलेशन है. सो अगर हम इसी चीज़ को बहुत अच्छे से लेवरेज कर पाए, अगर हर छोटे शहर तक एंटरप्रेन्योरशिप की वेव पहुँच पाए, हम एक इनोवेशन की स्पिरिट को फॉस्टर कर पाए हर जैसे स्कूल से ही, नॉट जस्ट कॉलेजेस, स्कूल से जितना जल्दी स्टार्ट करेंगे आई थिंक उतना ही ज़्यादा बेटर रहेगा, बिकॉज देन वी कैन लेवरेज दिस अपॉर्चुनिटी दैट वी हैव.
जैसे इंडिया का विज़न है इंडिया 2047, सो इट्स अ विज़न जैसे कि हमें बस डेवलप्ड कंट्री नहीं बनना है. लाइक डेवलप्ड कंट्री के बाद भी हम देखें तो इंडिया लाइक डेवलप बन जाएगा, बट पर कैपिटा इनकम यदि हम देखें विच इज़ इक्वल टू $1 टू डॉलर समथिंग यदि करेंट में देखें, बट उस तरह भी कितना चेंज होगा दैट्स इंपॉर्टेंट थिंग. और जो एम्प्लॉयमेंट रेट है अकॉर्डिंग टू न्यू रिसर्च इन 2023 अकॉर्डिंग वर्ल्ड फोरम, इसमें से ऐसा बताया गया था कि हर 10 वर्कर में से 6-6 वर्कर को लाइक अभी उसको ट्रेनिंग की ज़रूरत है. और वो ट्रेनिंग कहाँ से मिलेगी? और वो जो वर्कर्स आ रहे हैं वो करेंट के जॉब सीकर्स हैं जो कि अभी कॉलेज से ग्रेजुएट हो रहे हैं, राइट? सो हमें यदि इंडिया को 2047 में डेवलप्ड नेशन बनाना है, सो वी नीड टू वर्क ऑन आवर कॉलेजेस, वी नीड टू चेंज जॉब सीकर टू जॉब गिवर्स. दैट इज़ द इम्पोर्टेंट थिंग विच वी नीड टू डू. आप इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट रिमेन्स अ मेजर इशू, तो मेंटेनिंग अ स्टार्टअप कल्चर एंड फॉस्टरिंग दैट सेम कल्चर इन इंडिया इटसेल्फ कुड बी अ गेम चेंजर फॉर अस, ताकि हम जो भी लोग एम्प्लॉयमेंट सीक करते हैं वो कुछ अपना स्टार्ट करके अपने लिए ही लिवलीहुड कमा पाए, तो डैट रियली इज़ इम्पॉर्टेंट. अगर मैं प्रॉब्लम्स की बात करूँ, अनएम्प्लॉयमेंट के अलावा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में. लेस देन 1% के पास सारी वेल्थ है एंड बाकी सारे पुअर एंड मिडिल क्लास है, एंड आई बिलीव ये गैप कम होना चाहिए. एंड आफ्टर कोविड जो हमने वेव देखी है चेंजेस की, डेवलपमेंट की, ये बहुत बड़ी है. एंड जैसे कि स्टार्टअप कल्चर कॉलेजेस से ही, स्कूल से ही ये चीज़, एक ये वेव, ये चीज़ लोगों के दिमाग में आ रही है, बच्चों के दिमाग में आ रही है कि हमें अपना बिजनेस शुरू करना है. इससे इंडिया 2047 तक बहुत ग्रो कर जाएगा, बिकॉज ऑनलाइन पर हम चले गए हैं जो कि कोविड से पहले नहीं था. एंड आई बिलीव एंटरप्रेन्योरशिप ही, स्टार्टअप कल्चर ही एक ऐसी चीज़ है जो इस गैप को, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम को कम करेगी और बहुत सारे लोग अमीर बन सकेंगे, जैसे US वगैरह में भी बनते हैं. ओके, तो जैसे इनएक्टर्स करोड़ीमल में मैंने बोला कि हमारे पास 3 प्रोजेक्ट हैं और हम भी और सारे प्रोजेक्ट्स में फोकस कर रहे हैं, मीन्स R&D सब कुछ करेंगे, हम नए प्रोजेक्ट आप हैं. तो मेरा सिर्फ एक सिंपल सा कहना है कि कभी पेन को चेक करने के लिए पहले पेन को हल्का चलाना पड़ता है, तब जाके पेन एक लंबा चलता है. तो मुझे ये लगता है कि गवर्नमेंट्स और सबको पहले बहुत सारा फोकस करना है कॉलेजेस में, जिससे स्टूडेंट्स को पहले पता चलेगा कि यार हाउ दे कैन लीड एक टीम को, कैसे टीम बनाते हैं, कैसे एक स्टार्टअप को क्रिएट करते हैं. तो पूरा बेसिक से जब सीखेंगे तो मुझे लगता है हम डेफिनेटली 2047 तक डेवलप नेशन खिलाएंगे. आई फील लाइक अभी भी बहुत ज़्यादा स्टिग्मा अटैच है वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर, जैसे हम लोग ने डिस्कस भी किया. तो जो हमारा प्रोजेक्ट डोर है उसमें हम लोग आज भी एक 4 वुमेन की कम्युनिटी है जो पार्टनरशिप फर्म, रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म है, और वो पूरा बिजनेस हैंडल करती है. तो आई फील लाइक मैं भी एक स्मॉल बिजनेस ओनर हूँ, तो आई फील लाइक वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को हम जैसे स्केल करेंगे तो जो स्टिग्मा एक अटैच्ड है उस लेबल से, वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप से, वो रिड्यूस करना इज़ वेरी एसेंशियल फॉर आवर विजन. तो आई वुड से हमारे कंट्री में स्टार्टअप वर्ल्ड, स्टार्टअप जो ये वेव है बहुत ज़्यादा प्रमोट हो रही है. बट नॉट ओनली प्रमोशन इज़ इम्पॉर्टेंट, आई थिंक इम्प्लीमेंटेशन इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. एंड नाउ दैट वी हैव प्रमोटेड एंटरप्रेन्योरशिप इतना ज़्यादा, इट्स हाई टाइम कि अब हम उसको चालू भी करें. इट्स नॉट जस्ट प्रमोटिंग द आइडिया, इट्स ऑल्सो इम्प्लीमेंटिंग, इवेल्यूएटिंग इफ माई आइडिया इज राइट और रॉन्ग, एंड देन वर्किंग ऑन इट. तो जो वो प्रमोशन से इम्प्लीमेंटेशन की जो जर्नी है, आई थिंक इफ वी कवर दैट अच्छे से इन द नेक्स्ट कमिंग ईयर्स, I think India would be good to go. For a developed nation, I feel development should be all inclusive. India बहुत ज़्यादा diverse country है. We have a lot of different religions, different castes and all that. So ensuring कि जो startup culture आ रहा है वो inclusive हो, not just in terms of gender but also in terms of all other sectors of the population. I think that is what would make an important factor for developed India. I think that अगर हम entrepreneurship को school से ही, जैसे आप लोग का vision भी है, school से academics से थोड़ा सा focus हटा के skills पे हम focus करा जाए तो बच्चों को एक onset मिलेगा, उनके पास skills होंगी, उनके पास confidence होगा, तो वो onset जब मिलेगा then they will definitely become not the job seekers but the job makers. वो ना ही अपने लिए भी बना पाएंगे लाइवलीहुड, वो बाकी लोगों को भी प्रोवाइड कर पाएंगे जिनको ज़रूरत है. तो इस वे में हम इंडिया का काफ़ी डेवलपमेंट देख सकते हैं. भारत को 2047 में अगर विकसित भारत बनाना है
तो उसके लिए स्टार्टअप एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर हमें न केवल डेवलप करने पड़ेंगे बल्कि इस पूरे कार्य में हमें वो माइंडसेट डेवलप करना पड़ेगा कि जहाँ पे लोग एक जॉब सीकर की बजाय जॉब क्रिएटर बने। हम वैसे देश की कल्पना इन युवाओं ने की है जहाँ पे एक इंक्लूसिव ग्रोथ हो और वो इंक्लूसिव ग्रोथ जहाँ पे हर व्यक्ति के पास रोजगार हो, हर व्यक्ति के पास संसाधन हो, और ये तभी होगा जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्टार्टअप एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड एक्टिविटीज़ में भाग लेंगे, हिस्सा लेंगे। दिल्ली विश्वविद्यालय के इन छात्रों ने एक उदाहरण पेश किया है कि हम पढ़ाई के साथ साथ में हमारा एक नेशनल ड्यूटी है वो ये है कि हम इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड एक्टिविटीज़ को अपने कैंपस में प्रमोट करें, हम खुद भी उसका हिस्सा बने, दूसरों को भी प्रमोट करें। आज आवश्यकता है कि देश के सारे कैंपसेस में ऐसे बच्चों की टीम बनाई जाए, ऐसे विद्यार्थियों को प्रमोट करें, शिक्षक उसके लिए आ गया है, कॉलेज लीडरशिप आ गया है, और बच्चों के हाथों में वो कमान दे कि वो जब वो आगे आएंगे तो बाकी विद्यार्थी भी उससे प्रभावित होंगे, इन्फ्लुएंस होंगे, आगे आएंगे, और जब एक अच्छी टीम कैंपस में होगी, जब वो थ्रू आउट द ईयर काम करेंगे, जब वो एक एक विजन के साथ काम करेंगे, तो देश में हमारे पास जॉब सीकर्स नहीं जॉब क्रिएटर्स की एक पूरी भरमार होगी। भारत दुनिया में स्टार्टअप के मामले में नंबर वन होगा, और भारत के स्टार्टअप केवल भारत की समस्याओं और चुनौतियों का समाधान नहीं कर रहे होंगे बल्कि वो ग्लोबल चैलेंजेस और ग्लोबल नीड को भी पूरा कर रहे होंगे। हम आने वाले दिनों में ऐसे ही अलग अलग स्टेक होल्डर्स के साथ इस बात पे मंथन करेंगे कि कैसे हम देश को विकसित बनाने में स्टार्टअप इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप IPR को एक मजबूत टूल की तरह इस्तेमाल कर पाए और हम सब मिलकर उस दिशा में कार्य कर पाए। इसी के साथ हम मिलते हैं, नमस्कार। Thank you.